জোড়া ফুলে যোগদান করলেন জন বাল্লা বিজেপি ছেড়ে তৃণমূলে যোগ দিলেন জন বার্লা আলিপুর দুয়ারের প্রাক্তন সাংসদ বাল্লা সরাসরি শুভেন্দু অধিকারীকে তোপ দাগেন তিনি পদে পদে বাধা দেবার অভিযোগ উন্নয়নের কাজ করতে বাধা বিরোধী দলনেতার বিরুদ্ধে তোপ জন বার্লার জোড়া ফুলে যোগদান জন বার্লার আলিপুর দুয়ারের প্রাক্তন সাংসদ বাল্লা বিজেপি ছেড়ে তৃণমূলে যোগ জন বার্লার সরাসরি বিরোধী দলনেতা শুভেন্দু অধিকারীকে তোপ পদে পদে বাধা দেবার

हमारा डेवलपमेंट मंत्री होते मैं जनता ने मुझे आशीर्वाद दिया था कि जनता का सेवा करने जनता के लिए काम करने के लिए अपना क्षेत्र का काम करने के लिए ले। लेकिन मुझे अपना ही पार्टी के लोग वर्तमान पश्चिम बंगाल का विरोधी नेता सुनील अधिकारी ने मुझे इतना बड़ा हॉस्पिटल बन रहा है 100% फंड एसीएन की स्टेट का शेयर 40 60 नहीं है 100% फंड लेके हमने रेलवे में जस्ट रेलवे ने सब बातचीत करके जमीन भी चिन्हित कर दिया था बस हमें साइन करना था। लेकिन यहां से हमारा मिनिस्ट्री में फोन गया और मुझे रोका गया। इस प्रकार से अगर डेवलपमेंट काम को अगर रोका जाए तो कौन ऐसे पार्टी करेगा जनता का सेवा के लिए जनता ने मुझे चुन के भेजा था काम करने के लिए और काम करने नहीं देता तो फिर मैं क्यों क्यों करूं ऐसा पार्टी मुझे बाधा देता आज तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूं मुख्यमंत्री को दीदी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं पांच डेसिमल कम से कम हमें जमीन तो मिला चाय बगान में जहां डबल इंजिन सरकार है आठ लाख वर्कर है यहां तो चार लाख वर्कर है ये ही सारा इतना सारा और ये ट्राइवल ऊपर कल करता दिन में हमें लगता है हम देख रहे हैं कि संविधान के साथ खिलवाड़ किया जाए कल से हमारा ट्राइबल का स्टेटस है ट्राइबल का जो भी पावना है वो कल के हमारे हाथ से भी छीना जाएगा दीदी हमारे लिए दुआरे सरकार घर घर पे हमारा योजना को प्रचार कर रहा है लक्ष्मी भंडार मिल रहा है इससे हमारे काफी चाय बगान का के मजदूर के लिए काफी सहयोग मिल रहा है अगर ये बहुत सारा बगान बंद हो जाता है तो ये कम से कम कं, कुछ तो कुछ हद तक तो हम हाँ आने वाला दिन दीदी से बात करेंगे हमारा चाय बगान का वो बहुत सारा मुद्दा है उसको लेके हम काम करें मैं दीदी से बैठूंगा और चाय शर्मी के लिए बात करूंगा एक तीर एक कमान आदिवासी एक समान इसका मतलब सबको लेके चलना दीदी सबको लेके चल रही है सब धर्म को लेकर सब जात पात को लेके चल रही है सभी के लिए বিজেপির রাজ্যসভার সাংসদ সুমিক ভট্টাচার্য কি বলেছেন উনি সাংসদ ছিলেন কেন্দ্রের মন্ত্রী ছিলেন ওনার পারফরমেন্স পশ্চিমবঙ্গের মানুষ এবং উত্তরবঙ্গের মানুষ চা বাগানের মানুষ দেখেছেন তা বিরোধী দলনেতার সঙ্গে ওনার সম্পর্কটা কোথায় হলো বিরোধী দলনেতা উনি কাকে দাবিয়ে রেখেছেন উনি যদি বিধায়ক হতেন তাও উনি বোঝা যেত হয়তো উনি কিছু উপস্থাপন করতে চেয়েছেন শুভেন্দু অধিকারী বাধা দিয়েছেন কিন্তু দূর দূর পর্যন্ত শুভেন্দু অধিকারীর সঙ্গে তার কোনো সম্পর্ক নেই আসলে তৃণমূল কংগ্রেসের রাজনৈতিক অন্তঃসার শূন্য অবস্থা এবং রাজনৈতিক দীনতা এই শুভেন্দু অধিকারীকে বারবার আক্রমণ করে তারা নিজেরাই প্রকাশ করছে।